पैप्स फॉर स्टडी में आपका स्वागत है। और आज का विषय है खांसी। खांसी हमें क्यों होती है? व्हाई वी डू हैव अ कफ? कफ इज अ रिफ्लेक्सिव एक्शन, जो कि एक स्वाभाविक क्रिया है। इसमें किसी का जोर नहीं होता है। अंदर एक क्रिया चलती रहती है जो कि स्वयं हमारा दिमाग, ब्रेन यह करने की आज्ञा जारी करता है और स्वाभाविक क्रिया होती है। तो क्यों जारी करता है, इस पर हम चर्चा कर रहे हैं। किसी भी जो यूजफुल चीज नहीं है हमारे फेफड़ों के अंदर, हमारे एयर पासेस के अंदर, तो उसको एक्सपेल करने के लिए कफ की उत्पत्ति होती है। खांसी जरूरी होता है। कफिंग में बी ड्यू टू वेरियस रीजन। इसके कई कारण हैं। इट में बी ड्यू टू माइनर ब्लॉकेज। कभी कभी माइनर ब्लॉकेज के कारण भी होते हैं, कभी कभी मेजर भी इसके कारण होते हैं। बिल्डिंग अप अ मॉकस। माइनर ब्लॉकेज में बिल्डिंग अप अ मॉकस। व्हेन वी हैव अ कोल्ड और चेस्ट इन्फेक्शन, देन वी बिल्ड mucus and this mucus should be removed. That's why cough to be happened. The delicate alveoli inside the lungs may be the damage due to tobacco or smoke, which blocks the alveoli and airways with the thick tar. alveoli जो होता है हमारे लंग्स के अंदर में, वो डैमेज होने लगता है। क्यों? क्योंकि हम टोबैको खाते हैं, पान खाते हैं, स्मोक करते हैं, उसी से ब्लॉकेज होने लगता है। अब जब ब्लॉकेज होने लगता है तो एयरवेज का जो थिकनेस होता है वो कम होने लगता है। अदर रीजन है कि पोल्यूटिंग गैस आजकल सारे शहर में है, जो कि विच मूव्स अबाउट इन द एटमॉस्फेयर from factories and vehicles. These airs, when we inhaled, such irritants will come automatically. This stimulate nerve receptors in the trachea and bronchi. ये ट्रेकिया एंड ब्रोंकी एक श्वास नली है जिससे कि हम श्वास लेते हैं और छोड़ते हैं। That time the nerve receptors send the signals to the brain. नर्व का जो रिसेप्टर है वो ब्रेन को सिग्नल भेजता है कि कोई तत्व आया है जो कि हमारे लिए यूजफुल नहीं है। देन ब्रेन स्टेम वाया वायगस नर्व। ब्रेन स्टेम ट्रिगर्स कफिंग रिफ्लेक्स। ब्रेन तुरंत ही ट्रिगर करता है कि कफ ऑटोमेटिक हो, कफिंग रिफ्लेक्स हो। वो किसके थ्रू भेजता है? फ्रेनिक नर्व के द्वारा। दैट टाइम आवर डायफ्राग्राम राइजेज एंड चेस्ट मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होते हैं और एक एयर फोर्स करते हैं, जिससे कि हमारे लंग्स के बाहर एयर जाते हैं और एयर के साथ साथ जो कफ मौजूद होता है, जो मकस होता है, वो भी बाहर आता है। और जो इसका एयर वेव का जो स्पीड होता है वो 60 माइल पर आवर होता है, जो कि वेरी इजी होता है फ्लू को बाहर निकालने में। थैंक यू, धन्यवाद। सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर करें पैप्स फॉर स्टडी।